जयपुर में सरकारी खांसी की दवाई की सप्लाई पर रोक लगाई गई है क्योंकि इसके संभावित साइड इफेक्ट्स सामने आए हैं। राजस्थान सरकार ने डेक्स्ट्रोमेथ्रिफोन हाइड्रोब्रोमाइड नामक कफ सिरप की सप्लाई पर रोक लगवा दी है। यह फैसला तब लिया गया जब भरतपुर और सीकर के 2 बच्चों की मौत इससे सामने आई। जयपुर में एक 2 वर्षीय बच्ची को यह दवा डिस्पेंसरी से दी गई थी। लेने के बाद उसकी हालत बिगड़ी और उसे आईसीयू में भर्ती कराया गया। प्रारंभिक जांच में पता चला कि दवाई बालकों के लिए नहीं बल्कि वयस्कों के लिए बनाई गई है। दवाई बनाने वाली कंपनी काइसंस फार्मा है और इसके सैंपल जांच के लिए भेज दिए गए। राजस्थान मेडिकल सर्विस कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने सप्लाई रोकने का आदेश दिया है। तो ये घटना हमें सावधानी बरतने की याद दिलाती है कि डॉक्टर की सलाह के बिना किसी को भी कुछ भी दवाई ना दे।